Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट आज पुणी राज्य में वर्षा संभावना भिजिपे 8 जिला 27 रे पुणी एक घूर्णिबलय जानिबा संपूर्ण अपडेट केउ सब जिला कौन रही डिटेल्स इनफॉरमेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछोते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजे रखतांतु तेज राज्य में चिंता बढ़ाऊँच शीत दिनिया वर्षा यार भितर दक्षिण पश्चिम संलग्न पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर में सक्रिय रही लघुचाप राज्य में वर्षा कराऊँच आज राज्य में वर्षा आकलन करिपाग विभाग तेज आज 8टी जिले में हालकर मध्यम धरण वर्षा हेबार संभव रही किछि जिले में प्रबल वर्षा होइपारे तेज सकाळु सकाळु आज वर्षा जारी रही एपटे यही सब जिलागुड़िक होउछि पुरी खोर्धा गंजाम गजपति रायगड़ा कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर तेज आहरी चिंताजनक विषय होउछि पुणी 27 तारिख में पश्चिमा झड़ प्रभाव में वर्षा हेबार आशंका रही पश्चिमा झड़ प्रभाव में राज्य में हालकर मध्यम धरण वर्षा हेबार संभव रही बेले किछि जिले में मध्यमरू प्रबल वर्षा होइपारे पश्चिमा झड़ प्रभाव सरिबा परे पुणी बढ़िबो शीत तेज लघुचाप सक्रिय आज राज्य में पुणी वर्षा पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर अंचल में सृष्टि होइछि आउ एक लघुचाप फल आज 2 दिन धरी राज्य में वर्षा हेबो भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षरु यही सूचना दि जाइछि पाणीपाग केन्द्र सूचना अनुसार लघुचाप प्रभाव में दक्षिण उपकूल ओडिशा रे वर्षा हेबो आज मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा गजपति कंधमाल नयगढ़ गंजाम खोर्धा पुरी ढेंकानाल कटक जाजपुर जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा भद्रक और बालेश्वर जिले में किछि स्थान में हालकरू मध्यम धरण वर्षा होइपारे सेहिपरि आसंताकाली सकाळु परदिन सकाळ 8:30 जाए गंजाम गजपति नयगढ़ खोर्धा कटक पुरी जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर भद्रक और बालेश्वर हालकरू मध्यम धरण वर्षा होइपारे सेहिपरि 27 तारिख में पुणी एक लघुचाप सेहिपरि 28 तारिख बेलू पश्चिमा झड़ प्रभाव में पश्चिम ओडिशा रे वर्षा हेबार संभावना थिबा पूर्वानुमान करिछि भारतीय पाणीपाग विभाग केन्द्र।